बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं पुणी आसुची बड़ सूचना नुआ अपडेट एपटे लघुचाप सेपटे डीप डिप्रेशन आसंता 12 घंटे ओल मार्क लो प्रेशर पुणी बात्या नहीं सतर्क सूचना 24 घंटे नहीं पारे बात्या रूप भय बढ़ाऊँ विदेशी पानीपाग संस्था सेपटे एवं राज्य में शीत कमी आग को आहरी बढ़ शीतर परिमाण हाड़भंगा शीतर थर सारा ओडिशा। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आप देखुं आज ताजा खबर तेज यह डिटेल्स इनफर्मेशन जाना ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मानक वीडियो को शेयर करनी जदि आपण मैंने आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केबे भी आमर ये चैनल को सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब कर सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखिता तेज एवं टलुची बात्या विपद पुणी राज्य को बात्या भय बंगोपसागर सृष्टि लघुचाप दक्षिण पूर्व बंगोपसागर और संलग्न पूर्व भारतीय महासागर एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होइछे। एने भारतीय पानीपाग विभाग पक्षर सतर्क सूचना जारी कर जाइछे। लघुचाप यह धीरे धीरे पश्चिम दिगरे गति करिब आसंता 12 घंटे यह अधिक घनीभूत होई ओल मार्क लो प्रेशर रे परिणत हेब। तेबे यार प्रभाव और तीव्रता नहीं सूचना एबे सुधा स्पष्ट मिली नहीं। सेपटे पूर्व केन्द्र अरब सागर में सक्रिय रही डीप डिप्रेशन गभीर अवबाद एवं लक्षाद्वीप ठारू 580 किलोमीटर पश्चिम उत्तर पश्चिम और गोवा ठारू पानाजी 630 किलोमीटर पश्चिम दक्षिण पश्चिम दिगरे केन्द्रीभूत रही। तेबे डीप डिप्रेशन पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति करी भारत उपकूल दूरे जावा सह दुर्बल हो पारे। तेबे जदि यह केन्द्रीभूत हो बल गोटाई अधिक शक्तिशाली हुए तेबे यह बात्यारे परिणत हो पारे बोली कहिछु विदेशी पानीपाग संस्था। आउ सेपटे पुणी राज्य को डराइलानी शीत पुणी बढ़ शीतर परिमाण हाड़भंगा शीतर थर सारा ओडिशा। एपटे राज्य को कलबल करुछि कुहुड़ी राज्यर विभिन्न जिले में घन कुहुड़ी सह मध्यम धरण कुहुड़ी देखा मिलूचे। तेज भयंकर कुहुड़ी गाड़ी चालक को सतर्क सूचना जारी कर आउ सेपटे आग को पुणी शीत बढ़ हाड़भंगा शीतर थर सारा ओडिशा। उत्तर पवन प्रभाव में राज्य में शीत बढ़ी तेबे 10 डिग्री तले थिला राज्यर 7 सहर तापमात्रा जी उदयगिरी सर्वनिम्न तापमात्रा 6 डिग्री रेकर्ड कर जाइथिला। बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं आग को नुआ अपडेट पाई आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखा आगामी एक नुआ वीडियो रे से पर्यंत मु रहिली जय जगन्नाथ।